My beloved friends, मेरे प्रिय साथियों, whenever Saturday evening comes, जब भी शनिवार शाम आता है, I know some of you want to go for picnic. मैं जानता हूँ कि आप में से कुछ लोग पिकनिक जाना चाहते हैं. Some of you want to have a big rest. कुछ लोग आराम करना चाहते हैं. Some of you want to go somewhere with your families. कुछ लोग अपने परिवार के साथ कहीं जाना चाहेंगे. Or some of you might go to the night studies. या फिर रात को कुछ लोग बैठ के पढ़ना चाहेंगे. Whatever it may be, मगर जो कुछ क्यों ना हो, don't waste time. अपना समय व्यर्थ ना करें. Many of the people, many of the youth used to spend the Saturday night in night clubs and other things. कई जवान लोग शनिवार रात को नाइट क्लब्स वगैरह में अपना समय व्यर्थ करते हैं. Never drink alcohol. शराब ना पिए. Never smoke. ना ही सिगरेट पिए. Never use drugs. कभी नशा ना करें. It only spoils your body. ये आपके शरीर को सिर्फ नुकसान ही पहुंचाते हैं. In many parts of North India, उत्तर भारत के कई जगह पर, I'm seeing that children are affected by sickle cell anemia. मैं देखता हूं कि कई बच्चे सिकल सेल अनीमिया की वजह से पीड़ित हैं. And aplastic anemia. और aplastic anemia से. And hemoglobin reduction. और hemoglobin कम हो जाना. Why? क्यों? Because of these practices. ये ऐसे ही चीजों की वजह से हैं. And many start to have a prostate cancers. और फिर प्रोस्टेट कैंसर कईयों को हो जाता है. Breast cancer. ब्रेस्ट कैंसर होता है. Never touch cigarette. सिगरेट को कभी ना छुए. Never drink alcohol. शराब कभी ना पिए. Never use drugs. नशा कभी ना करें. Never look at the violent and sexy cinemas. कभी भी हिंसक और अभद्र सिनेमाएं ना देखें. You can see good films, no problem. अच्छे सिनेमा देखना बुरी बात नहीं है. But it should not spoil your moral. मगर ये आपके चरित्र को खराब ना करें. Many nowadays start to follow the same thing in cinemas. आजकल कई लोग वही करना चाहते हैं जो वो सिनेमाओं में देखते हैं. For example, उदाहरण के लिए, many want to become like a vampire power. कई लोग वैम्पायर की तरह ताकत पाना चाहते हैं. They used to cut their body. वो अपने शरीर को काटते हैं. Why? क्यों? Whatever you do, जो कुछ आप करते हैं, you are not going to fly. आप उड़ने नहीं वाले हैं. You have no wings like angels. आपके पास स्वर्गदूतों की तरह पर नहीं है. You can't change the nature. Come on. आप प्रकृति को नहीं बदल सकते. If you want to fly, you need an airplane. अगर आपको उड़ना है तो एक हवाई जहाज की जरूरत है. Or parachute. या फिर एक पैराशूट की. Or satellite. या फिर एक सैटेलाइट की. Do you think that you can fly like vampires? क्या आप वैम्पायर की तरह उड़ सकते हैं, ऐसा आपको लगता है? Is the worst attack of the devil. ये शैतान का सबसे बड़ा आक्रमण है. So my beloved youth, इसलिए मेरे प्रिय जवानों, don't waste time. अपने समय व्यर्थ ना करो. Okay? ठीक है? If you love somebody, अगर आप किसी से प्रेम करते हैं, before you make a love, इससे पहले कि आप उससे प्रेम करें, analyze the opposite. दूसरी बातों को भी गौर करें. Don't simply fall on passion. सिर्फ जोश में आकर प्यार ना करें. Marriage is not one day. शादी एक दिन का नहीं है. It's a long term crop. ये एक बहुत लंबे समय की फसल है. So you pray. तो आप प्रार्थना करें. You can ask counseling from your father, mother. अपने पिता से आप सलाह ले सकते हैं. Or if they are not able, या फिर वो नहीं कर सकते, or they have no parents, या फिर आपके माता पिता नहीं है, then ask Jesus. तो यीशु से पूछें. He will show you the right person. वो आपको सही साथी दिखाएगा. Okay. ठीक है? Now let us hear the message. आइए हम अब वचन की ओर मुड़ें. Bible says, Bible कहती है, in 2 Corinthians, दूसरा कोरिन्थियों का पुस्तक, chapter 120, एक का बीस में, all of his promises are yes and yes. उसकी हर एक जो वादा है हाँ और हाँ में है. What is the promise he has given? उनका वादा क्या है? Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु. Luke chapter 12, लुका 12, 32, 32. Oh, it's the will of the Father. ये परमेश्वर पिता का इच्छा है. To give the kingdom. और हमें राज्य दे. Oh, you little flock. Jesus has promised. परमेश्वर ने वादा किया है. Jesus has promised. परमेश्वर ने वाचा बांधी है. That he wants to give a kingdom. वो देना चाहता है अपने राज्य को. The kingdom of this world. इस संसार का राज्य. Is under the rule of Satan. ये शैतान के साम्राज्य के तले है. 1 John 5:19. पहला योना 5:19 में. Why the people are not coming to Christianity? क्यों लोग मसीहत में नहीं आते? Why the people didn't want to accept the truth? क्यों सत्य को लोग ग्रहण नहीं करते? John 3:19. 3:19 योहन्ना का पुस्तक. Since they know that what they are doing is wrong. क्योंकि वो जानते हैं कि जो वो कर रहे हैं वो गलत है. They want to remain in darkness. वे लोग अंधेरा में रहना चाहते. Because Christianity have a lot of rules.
क्योंकि मसीहत में बहुत सारी आज्ञाएं हैं. We the Christians, हम ईसाई लोग, are filled with love. परमेश्वर के प्रेम से भर जाएं. Love is like an ocean. और समुद्र, ये प्रेम एक समुद्र के समान होता है. Love with power. और इसमें एक बहुत बड़ी सामर्थ होती है. Yesterday you have seen, कल आपने देखा, how God healed the people. कैसे परमेश्वर लोगों को चंगाई देते हैं. Not by elaborate prayer. ना बहुत लंबी लंबी प्रार्थना की जरूरत है आपको. Just a hug. बस एक गले लगना. Just say Jesus. मात्र यीशु बोलना. Love with power. और उसमें प्रेम में सामर्थ होती है. So he asks for this power. जब हम इस सामर्थ को मांगते हैं, Luke 24:49. Ask for this power. जब आप इस सामर्थ को मांगे, Fill me with your power. आप परमेश्वर आपको भरेगा. I know Christians have a lot of suffering in North India. और मैं देखता हूँ ईसाई लोग जो है उत्तर भारत में बहुत ताड़ना को सहते हैं. That's why you are united. इसीलिए आप एक साथ हैं. I am so happy about that. इस बात के लिए मैं बहुत आनंदित हूँ. So happy. इस बात के लिए बहुत आनंदित. This is the time. ये वो समय है. We have to challenge the darkness. The Bible says. बाइबल कहती है. Darkness will never prevail over the light. अंधकार कभी भी प्रकाश के ऊपर में विजय नहीं होगी. We are the light of this world. और इस संसार के ज्योति हैं हम. Hallelujah. Hallelujah. One day. एक दिन. In one of my meetings. एक मेरे सभा में. A nurse brought a child. एक नर्स एक बच्चे को ले आई. Her name is Shobha. उसका नाम शोभा था. But when Shobha born, जब शोभा जन्म ली, there were 6 ribs missing. और यहाँ पर जो हड्डी है, 6 हड्डी नहीं थी यहाँ पर. So she couldn't breathe. सांसे नहीं ले पा रही थी. She couldn't talk. बात नहीं कर पा रही थी. Eyes were blind. उसकी आंखें बंद थी. She couldn't walk. चल नहीं पाती थी. Even after the age of 7. 7 वर्ष हो चुका. She was just like a 3 months baby. ऐसा लगता कि 3 महीना का बच्ची है. And the nurse brought her. और वो नर्स जो है मुझे मेरे पास ले आई. I just told the nurse. और मैंने नर्स से बोला. Go and tell them. इनको बता. Doctor said to do a mercy killing. I said. मैंने कहा. Such a cute child. और इतना छोटा सा बच्चा. Killing child is murder. और कैसे हम इसको मार दें? One can see the face of Jesus in every little child. कैसे आप इस बच्चे को मार सकते हैं? Every little boy. बहुत सुंदर एक बालक को. Every little daughter, हर एक छोटे जो लड़कियां हैं. I can see the kingdom in their face. और उनके चेहरे में राज्य को देखता हूं मैं. So I told her, इसलिए मैंने कहा, don't kill her. इसे मत मार. Wednesday Jesus will come and wake her up. And I finished the meeting and went away. और मैं सभा को समाप्त किया और चल गया. Thursday morning, और बृहस्पतिवार को सुबह, one fellow called me. एक लड़के ने मुझे बुलाया. Sir, are you Dr. Ananda? क्या आप डॉक्टर आनंदा हैं? His voice was so loud. और उसकी आवाज बहुत ही ज्यादा था. A little bit fear. मैं थोड़ा सा डरा हुआ था. Whenever I get fear. जब भी मैं डरता हूँ. In the beginning. शुरू में. I used to send my wife first. मैं सबसे पहले अपनी बीवी को भेजता. So I call my wife. हाँ, पत्नी को बुलाया. Somebody call me. कोई मुझे बुला रहा है. But unfortunately, wife was not there. लेकिन दुर्भाग्यवश उस दिन धर्मपत्नी नहीं है. She went to market. वो बाजार चल गई. My wife is always very bold than me. और आपकी पत्नी जो है बहुत ही हिम्मत वाली है. She can manage any situation. किसी भी हालात का सामना करती है. But I'm not like that. लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ. Timid, fear. बड़े डर से सहमा हुआ. Even if you shout, I'll run away. आप चिल्लाएंगे भी तो मैं भाग जाऊंगा. Unless Jesus comes and strengthen me. जब तक यीशु आकर मेरी ताकत नहीं बढ़ाते. क्या तू मेरे धर्म को बदलना चाहा? Then I thought, तब मैंने सोचा, they will come and kill me. वो मुझे आकर मेरी हत्या करेंगे ना क्या? So I start to pray. तो मैं प्रार्थना करना आरंभ किया. Jesus, I am ready to die as a martyr. ओ प्रभु जी, मैं अपना खून बहाकर मरने के लिए तैयार हूँ. But not cruelly. लेकिन इस तरह का मौत नहीं. Let him take the knife and cut me closely. और वो जो है चाकू ले ले और सामने से रख के मुझे काटे. I must die within 2 minutes. 2 मिनट में मैं मर जाऊं. They should not kill me continuously. वे लोग मुझे लगातार नहीं काटना चाहिए. But लेकिन I asked, मैंने पूछा, Sir, श्रीमान, what's happened? क्या हुआ? How dare you send Jesus to my home? कैसे तूने यीशु को मेरे घर भेज दिया? Then I asked, what he did? मैंने पूछा, उसने क्या किया? He came. वो आया. And raised my daughter Shobha. और मेरी बेटी शोभा को खड़ा कर दिया. We all have seen Jesus. और हम सारे लोगों ने यीशु को देखा. And Jesus hold the hands of Shobha. और शोभा का हाथ को यीशु ने पकड़ा. Immediately.
और तुरंत माय ओनली वन डॉटर मेरी इकलौती बेटी whom we want to kill जिनको हम मार देना चाहा grown बढ़ गई grown like a 7-year-old child अब 7 साल की अवस्था तक बढ़ गई and walking अब चलती है walking on the street अब वो गलियों में चलती है and my village head officer came अब मेरा जो गांव का जो है सबसे बड़ा मुखिया वो आया we were peasants और हम वहां पर जो है ग्रामीण लोग हैं I had 5 acres of land मेरे पास 5 acres जमीन है I went there to plow my land और मैं गया था हल जोतने के लिए with tractors and tilters और ट्रैक्टर और इस तरह के टिल्टर को लेकर but the village headman called और मुखिया मुझे बुलाया come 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 आओ आओ जल्दी आओ Jesus came to our village यीशु हमारे गांव आए and I rush अब मैं जब वहां गया I saw your God मैंने तेरे ईश्वर को देखा Jesus, यीशु मसीह hold the hand, मेरे बच्चे को पकड़ा and led my daughter, और मेरी बेटी की अगुवाई की and I saw the wounds here, तब मैंने देखा उसके हाथों के वो घाव and today, और आज 500 are accepting Jesus, 500 मसीह यीशु को ग्रहण किया and you send someone to baptize us, और मैंने किसी को भेजा उनकी बपतिस्मा के लिए I handed over to the pastor, और उसके बाद एक पासवान को Yes, my dear children. और ये हमारा स्वभाव The kingdom has been given to us. परमेश्वर हमारे साथ वाचा बांधा है राज्य को देने के We have to conquer this evil kingdom. और ये बुरा साम्राज्य के ऊपर हमें जय पाना है By the power of the Holy Spirit. और परमेश्वर की आत्मा का सामर्थ्य हमारे पास You have to believe every miracle in the Bible. बाइबल में लिखा हुआ प्रत्येक चिन्ह चमत्कार का विश्वास करें We are in the modern days. और हम आधुनिक दिनों में Last days, अंतिम दिनों में We need Holy Spirit. हमें पवित्र आत्मा चाहिए Amen. Amen. Let me finish by this incident. और इस तरह से मैं आपको समाप्त करना चाहता हूँ An American lady, एक अमेरिकी जो नारी है gone to Africa, और अफ्रीका गई to do missionary work. मिशनरी काम के लिए More than 30 years, 13 साल से ज्यादा She couldn't save even one soul. एक भी आत्मा वो जीत नहीं सकी बिकॉज शी वॉज डूइंग मिनिस्ट्री ऑफ द ड्रग एडिक्ट्स एंड ड्रग ट्रैफिकर्स क्योंकि जो है ड्रग माफिया लोग या नशीली दवाओं का सेवन करने वालों के बीच में काम करती थी वेरी वेरोशियस फेलोस बहुत ही क्रूर खतरनाक लोग होते शी वॉज सो डिप्रेस्ड और बड़ी निराशा थी एंड अबाउट टू गो बैक टू अमेरिका और तैयार थी अमेरिका वापस चले जाए शी हैज वन असिस्टेंट और उनके लिए एक सहायता करने वाला व्यक्ति था दैट असिस्टेंट वाज अ ड्रग एडिक्ट वो असिस्टेंट भी जो है नशीले दवाओं को लेने वाला व्यक्ति था बिफोर शी टेक द सीट इन द फ्लाइट और इससे पहले कि वो स्थान को ग्रहण करे अपने फ्लाइट में कॉल दैट असिस्टेंट उसने उसको असिस्टेंट को बुलाया एंड गिव हिम $100 और उसे $100 दिया एंड गिव द बाइबल एक बाइबल उसे दे दिया एंड आस्क हिम टू रीड और उसे बोला तू इसे पढ़ना And she said, और वो बोली, "This $100, और इसमें $100 जो, is a salary for you to read the Bible." ये तनख्वाह है इस बाइबल को पढ़ने के लिए. So she went away. और वो चली गई. Came back. वापस आई. And he was thinking. और वो सोचा, $100. $100. Big money for Africa. अफ्रीका के लिए बहुत बड़ा पैसा. So just in order to satisfy her. और उनको तृप्त करने के सोच में. He started to read the Bible. वो बाइबल को पढ़ना आरंभ किया. And the Bible touched him. बाइबल उसको स्पर्श किया and he came to salvation. और उद्धार को ग्रहण किया After he came to salvation, जब उद्धार को ग्रहण किया he brought 500 other people 500 अन्य लोगों को ले आया to the fold of Christ. मसीहत में But he did not know how to conduct the church service. लेकिन उनको नहीं पता था कि कलीसिया की आराधना कैसे संचालित करें he was not theologian. क्योंकि जो है किसी प्रकार की अब जो है मसीही पढ़ाई नहीं की थी he did not know anything. कुछ नहीं जानता था so he knew only one thing, Holy Communion. मात्र एक बात को जानता था किस तरह से जो है कम्युनियन हम दें हाउ टू रीड द बाइबल कैसे हम बाइबल को पढ़ें हाउ टू मेमोराइज द वर्सेस कैसे हम वचन को रटें सो एवरी संडे हर एक रविवार 500 पीपल आर कमिंग 500 लोग आते थे डोंट रीड द बाइबल और ये बाइबल पढ़ते मेमोराइज एवरीथिंग और सबको रटते रहते स्पेशली द बुक ऑफ जॉन और योहन्ना के पुस्तक में खासकर एंड द बुक ऑफ लूक और लूक के पुस्तक में सो एज दे वर रीडिंग और उनको पढ़ाया गया and then repeat and memorize and so on और उसके बाद जो है उस पुस्तक को उसने रट डाला it so happened और ऐसा हुआ the drug traffic mafia leader और वहां जो नशीले दवाओं का जो माफिया का जो अगुआ है heard about that उसने सुना इस बात and को one day और एक दिन and the holy communion being given जब प्रभु भोज उनको दिया जा रहा था this mafia leader came और ये माफिया का अगुआ आया and shot him dead और उसे चिल्लाया और उसे गोली मारी with 71 bullets 71 जो गोली है उसे मारा गया And the repentant man fell dead. और वो व्यक्ति वहीं गिरा और मर गया
So the police came. Police aayi. Put him in the hospital. उसमें अस्पताल में रखा. For postmortem. Postmortem हुआ. Africa, they will take a long time to give the postmortem report. अफ्रीका में बहुत लंबा समय लेते हैं postmortem report देने के लिए. So it's almost took 1 week. एक सप्ताह हो चुका था. So what's happened? अब क्या हुआ? Next Sunday came. दूसरा रविवार आया. All the believers. सारे विश्वासी का. Were crying. रो रहे थे. Then his body came. तब उसका देह को ले आया. The body had been kept in the glass. और एक ग्लास के अंदर रखा गया था. At the same time. उसी समय. Police brought the mafia leader. और पुलिस जो है उस माफिया लीडर को ले आया. To get the sign. और एक हस्ताक्षर के लिए. For first information report. कि पहला FIR के लिए. So as the man was there. जब वो व्यक्ति वहाँ खड़ा था. The dead body is there. और यहाँ पर वो मृत शरीर है. And the believers are crying. और ये विश्वासीगण रोने लगे थे. Lord Jesus. प्रभु यीशु. We want all our drug addicts. हमारे सारे जो नशीली दवाओं को जो आदि लोग हैं. To come to the Lord. मसीहत में आने के लिए प्रार्थना करते हैं. Please. ओ प्रभु कृपया. Lord Jesus. प्रभु यीशु. What are you doing in heaven? आप स्वर्ग में क्या कर रहे हैं? You have our elder there. आप हमारे प्राचीन को वहां रखे हैं. We don't know anything. हम कुछ नहीं जानते. We can't understand anything. हम कुछ समझ नहीं पाते. Then why our elder killed? आप इस तरह से हमारे प्राचीन को क्यों मारे? We want him come back. हम चाहते हैं कि वो वापस आए. We want him. हमें वो चाहिए. See, there is always difference between Africans and Indians and Americans, you know. Chinese and other people. चीनी लोग और अन्य लोगों में. I went all over the world. मैं लगभग हर देश में गया. Indonesian, Chinese. इंडोनेशिया, चीन. Koreans. कोरिया. Africans. अफ्रीका. They used to pray with all their might, soul, body, everything. अपने पूरे तन, मन, धन से पूरी शक्ति से प्रार्थना करते हैं वो. Not like us. हमारे जैसा नहीं. They used to pour their hearts. वो अपनी पूरी हृदय को उंडेल देते हैं प्रार्थना. If they dance, they'll dance sincerely. अगर वो नृत्य करेंगे तो पूरे मन से करेंगे. Chinese people dance sincerely. और चीनी लोग जब नाचते हैं तो पूरे मन से करते हैं. When they worship sincerely. जब वो आराधना करते हैं पूरे मन से करते हैं. Not sleeping like us. हमारे जैसा सोता हुआ नहीं. Never sleeping in the church. कलीसिया में नहीं सोते वो. Koreans are like that. कोरिया के लोग भी वैसे. Indonesians are like that. इंडोनेशिया के लोग भी वैसे हैं. So they were crying and shouting. वे लोग रोना और बिलखना और चिल्ला रहे थे. And suddenly. अचानक. The heavens opened. स्वर्ग खुल गया. And the angel brought back the life of this elder. और स्वर्गदूत ने उस व्यक्ति की उसकी जान को वापस ले आया. Put inside the dead body. और उस शरीर में डाल दिया. The dead body stood up. और अचानक वो मृत शरीर खड़ा हो गया. The elder just stood up. और अचानक खड़ा हो गया. And say, praise the Lord, hallelujah, I am alive. और खड़ा होकर praise the Lord, hallelujah, मैं जिंदा हूँ. The same time. उसी समय. The mafia leader was there. और माफिया का अगुआ वहाँ खड़ा है नशीला दवाओं का. The mafia leader bowed down. और ये माफिया का जो अगुआ है झुका और उसने कहा, His God. और ये परमेश्वर है सच्चा. His God. ये सच्चा परमेश्वर है. And the elder said. और उसने कहा, उस वो प्राचीन जो मरा था जिंदा हो गया, उसने कहा, पुलिस, पुलिस साहब, लीव हिम, इनको छोड़ दें. नो FIR. कोई FIR इनके विरुद्ध ना हो. He is my brother. ये मेरा भाई है. The next Sunday. दूसरा रविवार 5,000 drug addicts came to the church. 5,000 नशीले दवाओं का सेवन करने वाले लोग उस भवन में चले आए. And they became Christians. और वे लोग मसीह को ग्रहण किए. When these things happening this church. और ये इस चर्च में आखिर हम क्या कर रहे हैं? Not by might. ये ना तो ताकत से. Not by the power. ना बल से. But by the spirit of God. परंतु परमेश्वर की आत्मा से होगी. Shall we pray? आइए हम अपनी आंखों को बंद करें. Oh heavenly Father. हे स्वर्गीय पिता. What a great promise you have given through Jesus Christ. यीशु मसीह के द्वारा कितना ही महान प्रतिज्ञा तूने हमारे लिए दिया. Jesus died for us on the cross. यीशु हमारे लिए क्रूस पर मारा गया. And risen from death. और मृतकों में से जी उठा. And went to the heavens. और स्वर्ग में गया. And request the heavenly Father. और स्वर्ग के पिता से उसने विनती की. That we must be filled with the Holy Spirit. कि हमें वो आत्मा से भर दे. Holy Spirit is a good gift. आत्मा बहुत अच्छा उपहार है. Jesus. यीशु. Whosoever really desire on Holy. जो कोई आत्मा की चाहत रखता है. Please fill them with the Holy Spirit. उनको आत्मा से तू भर दे. हर्षा बेगम. हर्षा बेगम. The Lord is filling right now. परमेश्वर आपको भर रहा है. The Lord is filling right now.
उमा परमेश्वर अभी आपको भर रहा है महेश्वरी फीलिंग राइट नाउ परमेश्वर आपको भर रहा है द लॉर्ड इज फीलिंग राइट नाउ परमेश्वर आपको अभी भर रहा है जीसस धन्यवाद सुजाता सुजाता द लॉर्ड इज फीलिंग राइट नाउ आपको अभी परमेश्वर भर रहा है जोसेफिन द लॉर्ड इज फीलिंग राइट नाउ आपको अभी परमेश्वर भर रहा है रीता एंड क्रिस्टोफर रीता और क्रिस्टोफर हस्बैंड वाइफ पति और पत्नी रिसीव द होली स्पिरिट पवित्र आत्मा को ग्रहण करें आई नो मैं जानता हूं ऑल ऑफ यू वांट टू ब्रिंग डाउन द मिरेकल्स आप में से हर कोई चिन्ह और चमत्कार करना चाहता है एज़ इन द डेज ऑफ पोजल्स प्रेरितों के दिन के समान रिसीव दैट ग्रहण करें Receive that. ग्रहण करें. Double anointing. दुगना अभिषेक. And you'll be anointed. और आप अभिषिक्त हो जाएंगे. I am seeing the angels are coming upon you. मैं देखता हूँ कि स्वर्गदूत आपके ऊपर उतरते हैं. Whomsoever kneel down. जो कोई घुटने टेकता है. And they're pouring the oil. तेल उंडेला जा रहा है. From golden alabaster. उस स्वर्ण कलश से. The anointing जो अभिषेक of the Holy Spirit पवित्र आत्मा का है make the lame to walk लंगड़ों को वो चलाता है make the crippled to become all right अपंगों को वो सही कर देता है make the wheelchair to walk व्हीलचेयर में आने वाले को चलाता run, और दौड़ाता है the anointing जो अभिषेक make है the coma to come back to normal कोमा में पड़े लोगों को होश में लाता the है the anointed Holy Spirit पवित्र आत्मा का अभिषेक make the dead to come back to life मृतकों को जी उठाता है Jesus यीशु do it कर दे in order to honor your name ताकि तेरे नाम की महिमा हो that my friends find ताकि मेरे दोस्त ये जानने पाए That you are more powerful कि तू सामर्थी है than all the other gods. बाकी सारे ईश्वरों से Please do it. कृपया कर दे Wipe away the tears of my people. मेरे लोगों के आंसुओं को तू पोंछ दे Somebody have a big cancer. किसी को एक बहुत बड़ा कैंसर है That cancer is dropping right now. वो अभी नीचे गिर रहा है Hallelujah. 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 Somebody lost a big diamond. किसी का एक बहुत बड़ा हीरा खो गया है Very big diamond. बहुत ही बड़ा हीरा The diamond was in the size. वो इतना बड़ा हीरा था Somebody stolen that. किसी ने उसको चुरा लिया But the Holy Spirit. मगर पवित्र आत्मा Bring it back to you. वो आपको वापस ला के देगा Hallelujah. Somebody have three affected children. किसी के पास तीन अस्वस्थ बच्चे हैं Autistic. One is autistic. एक autistic है. Another one retardation. दूसरा दिमाग में कमजोर है. Another one cerebellum palsy. दूसरा cerebellum palsy से ग्रसित. Anointing. अभिषेक. Anointing. अभिषेक. Or the Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Comes down and heals them. उतर के आएगा और चंगा करेगा. Somebody have a spinal brokenness. किसी की रीढ़ की हड्डी टूटी है. Receive. इसको प्राप्त करें. यीशु के नाम. Amen. The light. अपनी आँखों को ग्रहण करें. Receive the light. ग्रहण. Open your eyes. अपनी आँखों को खोलने की कोशिश करें. Can you see me? क्या आप देख पा रही हैं? Can you see me now? देख पा रही हैं आप? Where is my nose? इनका नाक कहाँ है? Touch it. Hallelujah. Hallelujah. Touch by that love. छू लें. Holy Father.
There's a short sight everything. The master name of Jesus. Eyes look upon Jesus. क्या नाम है आपका? जिष्णु नी मैं. Hallelujah. Hallelujah. The eyes have been opened. आंखें खुल जाएं. Study well. Open eyes. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. Thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. Leave her. Thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. Follow me. आप मेरे पीछे आएं. हटूं. इधर का सुन. चलूं. चलो हालेलुया हालेलुया हाउ लॉन्ग शी वाज ब्लाइंड बाय बर्थ व्हाट्स हर स्वीट नेम अर्पिता खो